الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم القبائح ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام امیر جماعت اسلامی ہند مولانا جلال الدین عمری صاحب محترم امیر القاء جماعت اسلامی ہند آندھرا پردیش اور یہاں پر ڈائس کے اوپر تشریف فرما تمام ڈگنیٹریز ذمہ داران جماعت ذمہ داران عیسائیوں اور شفیق بزرگوں عزیز نوجوان ساتھیوں ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس تین روزہ عظیم الشان کانفرنس کے آخری مرحلے میں ہم داخل ہو چکے ہیں. پچھلے تین دنوں سے ہم نے مختلف ایکٹیویٹیز کو مختلف سیشنز کو یہاں پر آرگنائز کیا اور آخر میں ہم لوگ اس پبلک پروگرام میں سب گیدر ہو چکے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جماعت اسلامی ہند حیدرآباد کی ان کوششوں کو قبول فرمائے اور اس کے اثرات کو پورے حیدرآباد آندھرا پردیش اور پورے ہندوستان پر اس کے اثرات کو پہنچائے. عزیز سامعین, ہم لوگ ایک ایسے معاشرے میں جی رہے ہیں, ایک ایسے سماج میں ہم لوگ جی رہے ہیں جہاں مختلف قسم کے پریشانیاں, مسائل پوری معاشرے کو گھیر چکی ہے, پورے ہندوستان میں اس کے اثرات ہیں, اور ایک ایسے معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ انسانیت اپنے ایگزسٹنس کو, اپنے انسان ہونے کے خصوصیت کو کھو بیٹھا ہے. اب میری اور آپ کی ذمہ داری اس سماج کو, اس سوسائٹی کو اور یہاں پر جو برائیاں, ناانصافیاں, سکینڈلز, جتنے سارے اس سماج میں مسائل ہیں, ان تمام مسائل کے خلاف آواز اٹھانا, ان مسائل کے خلاف جدوجہد کرنا, اور دنیا میں جتنے مسائل ہیں یہ پیش کرنا کہ اسلام کے اندر ان تمام مسائل کے سولیوشن ہیں, لیکن یہ بات صرف کہنے, نعروں سے اور تقاریر سے نہیں بلکہ اس کو اپنے زندگی میں, اپنے زندگی کے ذریعے سے یہاں کے تمام لوگوں کے سامنے پہنچانے کی ضرورت ہے. ہم جس سماج میں جی رہے ہیں, آپ پچھلے 10-12 سال کا جائزہ لیجئے. ویسے تو مسائل تو ہمیشہ سے ہیں, لیکن آپ اگر 10-12 سال سے اگر دیکھتے ہیں کہ ہندوستان میں کس طرح کی صورتحال بنا ہوا ہے, یہاں پر آپ ریسنٹلی دیکھیں کہ کتنے کرپشن کے کیسز ہوئے. ٹو جی اسپیکٹرم کو لیجئے, کامن ویلتھ گیمز کے جو کرپشن, اس طرح کے بہت سارے کرپشن کا ایشو ہندوستان بھر میں ہم دیکھتے ہیں. ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ
इंसान को ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन भरपूर किया जा रहा है, एक सिस्टमैटिक और डेलिबरेट एफर्ट्स यहां पर किए जा रहे हैं जिसके जरिए से ह्यूमन राइट्स को वॉयलेट किया जा रहा है। हम देखते हैं कि यहां पर फार्मर्स कितने सुसाइड करते हैं। हिंदुस्तान का सर्वे यह बताता है कि एक साल में औसतन 17,000 किसान यहां पर खुदकुशी करते हैं। इस तरह के ये और इस तरह के बहुत सारे मसाइल से भरी एक समाज में, एक दुनिया में, एक देश में हम लोग जी रहे हैं। क्या इन मसाइल को देखते हुए हम खामोशी इख्तियार करेंगे? क्या इन मसाइल के खिलाफ हमारे पास कोई हल नहीं है? ये असल सवाल है इस मौके पर कि हमें बहुत संजीदगी के साथ सोचना चाहिए कि दुनिया जिस रुख में जा रही है, अगर हम नहीं उठे, अगर मुसलमान मर्द ख्वातीन, नौजवान तलबा अगर नहीं उठे और दुनिया को अगर राह नहीं दिखा पाए तो और कोई जरिया यहां पर बाकी नहीं रहा। आज देखें कि दिल्ली के अंदर जो वाकयात हुए, पिछले दिनों ने हमने देखा कि मुख्तलिफ मुजाहिरे हुए, मुख्तलिफ प्रोटेस्ट हुए, नौजवान उठ आए, तलबा और तालिबात सड़कों में उतरे और इस खिलाफ एहतजाज किए, जो हाल ही में जो दिल्ली का जो गैंग रेप का वाकया हुआ। लेकिन हैरत इस बात की है कि जिस दिन ये वाकया हुआ उसके बाद रोज आप अखबार उठाकर देखिए इस तरह के कई और वाकया हो रहे हैं। इतने एहतजाज के बावजूद, सख्त कानून के नाफिस के प्रेशर हुकूमत पर डालने के बावजूद इस तरह के वाकया यहां पर हो रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? क्या सिर्फ हमारी एहतजाज और क्या सिर्फ हमारे प्रोटेस्ट इन तमाम मसाइल के हल है, या फिर हुकूमत को जो लोग मुतालबा कर रहे हैं कि इनको सजा देनी चाहिए, इनको कैपिटल पनिशमेंट देनी चाहिए, क्या ये पूरे मसाइल का हल है? नहीं, बल्कि यहाँ पर जिस तरह से इसको प्रोवोकेट किया जा रहा है, जिस तरह के मसाइल के लिए यहाँ पर ग्राउंड बना हुआ है, उसके खिलाफ मुझे और आपको आवाज उठाने की जरूरत है। एक मर्तबा हजरत उमर मिस्र के गवर्नर से, अमर बिन आस से पूछते हैं कि अगर आपके रियासत में अगर कोई चोरी करता है तो आप क्या करेंगे? अमर बिन आस कहते हैं कि मैं उनका हाथ काटूंगा। हजरत उमर कहते हैं अगर कोई आदमी आपकी रियासत में भूखा रहा तो मैं आपका गर्दन काटूंगा। इससे यह पता चलता है कि बुराइयों के खिलाफ आवाज उठाना, बुराइयों के सजा के लिए मुतालिबा करना, इससे पहले ग्राउंड की जो काम हम मुझे और आपको करना है वो बहुत जरूरी है। यहां पर देखिए कि शहर हैदराबाद में आप बाहर जाकर देखिए, यहां पर मुख्तलिफ पोस्टर्स लगा हुआ है, यहां पर होर्डिंग्स लगा हुआ है और इस तरह की बहुत सारी चीजें जो लोगों को प्रोवोकेट करता है। और जितने भी इस तरह के केसेस हुए उसमें एक खास बात यह है कि हर केस का अगर आप सर्वे करते हैं तो इससे पता चलता है कि इसमें या तो आदमी शराब के नशे में है या फिर ड्रग्स लिया है। तो इन तमाम बुनियादी मसाइल को, इन तमाम जड़ों को हमें यहां से काटना है, उसके लिए उसके खिलाफ आवाज उठना है और उसके खिलाफ हम लोगों को लड़ना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगयिरहु बियदिह फइल्लम यस्तति फबिलिसानी फइल्लम यस्तति फबिखल्बी वज़ालिका अज़ाफुल ईमान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अगर आप बुराई को देखते हैं तो अपने हाथों से रोका करो। तो मेरी और आपकी अव्वलीन जिम्मेदारी ये होनी चाहिए कि हम बुराई को अपने हाथों से रोके, उसके जो हाईएस्ट लेवल हो सकता है वो बुराई को मिटाने का और बुराई के खिलाफ आवाज उठाने का जो हाईएस्ट लेवल हो सकता है उसको मुझे और आपको अडॉप्ट करने की जरूरत है। दुनिया भर में बहुत सारे मसाइल हैं, अब ये मौका है कि हम लोग अपनी जिम्मेदारियों को समझे। और भाई इकबाल हुसैन बता रहे थे कि जितने भी इंकलाबात आए यहां पर तो इसमें नौजवानों का एक बहुत अहम रोल रहा। मैं इस बात की ताकीद करता हूं और इसको और
वजाहत करता हूं आपके सामने कि आप हिंदुस्तान के हिस्ट्री का मुताला कीजिए, आप इंडिपेंडेंस मूवमेंट का मुताला आप स्टडी कीजिए, आपको पता चलेगा कहीं कि नौजवान और स्टूडेंट्स ने एक अहम रोल अदा किया था। अब हाल ही में अरब रेवोल्यूशन हुआ, कोई स्टूडेंट मूवमेंट वहां पर आगे फोरफ्रंट में तो नहीं थे, लेकिन एक जबरदस्त चीज यह है कि वहां की यूनिवर्सिटी से, कॉलेजेस से स्टूडेंट्स बाहर निकले और उस लड़ाई में और उस एहतजाज में शरीक रहे। इस तरह के मुख्तलिफ वाकयात आप देखते हैं, असम का जो रेवोल्यूशन रहा, असम में जो पॉलिटिकल चेंज लाने की बात की, इन तमाम चीजों में अगर आप देखते हैं कि स्टूडेंट्स का और यूथ का, नौजवानों और तालिबे इल्म का एक बहुत अहम किरदार और अहम रोल रहा है। तो आज के समाज में अगर हम लोग ये चाहते हैं कि यहाँ के समाज में इंसाफ कायम हो, यहाँ के समाज में अदल कायम हो, तो नौजवानों को और स्टूडेंट्स को उठना पड़ेगा, नौजवान और स्टूडेंट्स को अपने जिम्मेदारियों को समझना पड़ेगा, यहाँ पर एक जबरदस्त मूवमेंट चलानी पड़ेगी। आज मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर काम कर रहे हैं, आप देखते हैं कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है इश्यूज के तहत काम कर रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि या तो ऑर्गेनाइजेशन काम करते हैं रिएक्शनरी काम होता है, कोई प्रोएक्टिवनेस हमारे अंदर नहीं होती, या फिर किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्रेशर में आकर हम काम करते हैं। मुझे और आपको ये समझना है कि ये बड़ी जिम्मेदारी हम तमाम लोगों के कंधों पर है इस समाज के अंदर एक तब्दीली लाने का, एक सोशल चेंज लाने का। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी 23 साल की जिंदगी में जो जिद्दोजहद किया है और उसके बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटी को उम्मत मुस्लिमा पर ट्रांसफर किया है, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना मेरे और आपकी प्रियोरिटी होनी चाहिए कि हम उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किरदार के जरिए से सोशल इश्यूज को एड्रेस करते हुए वहां पर एक समाज की और वहां पर एक इस्लामी मदीने में एक इस्लामी रियासत को कायम किया। तो ये बात समझने की है कि आज के इस बिगड़ती हुई समाज में हम अपने किरदार के जरिए से और यहाँ के मसाइल को एड्रेस करने के जरिए से हम यहाँ पर एक सोशल चेंज ला सकते हैं। जरूरत इस बात की है कि हम इस चीज को महसूस करें कि हर फर्द जो यहाँ पर मौजूद है, हर फर्द के अंदर ये काबिलियत है कि हर फर्द यहाँ पर एक चेंजेस ला सकता है। हर मर्द, हर ख्वातीन, हर बुजुर्ग, हर तालिबे इल्म, हर नौजवान इस समाज में बड़ी तब्दीली ला सकता है। यहाँ पर इस समाज में बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जिसको इंजीनियर्स एड्रेस कर सकते हैं, इस समाज में बहुत से ऐसे मसाइल हैं जिसको डॉक्टर्स एड्रेस कर सकते हैं, इस समाज में ऐसे मसाइल हैं जिसको जर्नलिस्ट एड्रेस कर सकते हैं। तो हर आदमी के अंदर जो जिस किसी भी प्रोफेशन में हो, जिस किसी भी चीज की पढ़ाई वो कर रहा हो, उसके जरिए से समाज को कॉन्ट्रीब्यूट करना, ये सबसे अहम काम है मुझे और आपको जो करना है कि हम अपने जरिए से, अपने अखलाक के जरिए से, अपने प्रोफेशन के जरिए से इस समाज को कंट्रीब्यूट करें, हम देने वाला हाथ बने। अल यदिल उलिया खैरुम मिन यदिस सुफला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देने वाला हाथ बेहतर है लेने वाले हाथ से, कि हम हर वक्त समाज को कुछ देने वाले बने, समाज को कॉन्ट्रीब्यूट करने वाले, समाज के अंदर जो चेंजेस लाना है, जो पॉजिटिव चेंजेस लाना है, उसमें एक पॉजिटिव किरदार हम लोग अदा करें। यहाँ पर बहुत डेलिबरेट एफर्ट्स इस पर भी डाली जा रही है कि नौजवान जो है, उस नौजवान जो नस्ल है उनको डिवाइड किया जाए, उनके अंदर फैसिज्म भरा जाए, उनके अंदर कम्युनिज्म भरा जाए और इसके जरिए से समाज में नाइंसाफी और समाज में फसाद फैलाने की भरपूर कोशिश इस देश में हो रही है। इस वास्ते आप देखते हैं कि हर नौजवान के अंदर एक मायूसी की एक इस तरह की चीजें हम नौजवानों के अंदर पाई जाती है, इसका एक डेलिबरेट कोशिश यहाँ पर की जा रही है। तो इस तनाजुब में खासकर हम लोगों को एज अ उम्मते मुस्लिमा हमें अपनी किरदार को, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना चाहिए और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम इक्वालिटी और अदल को यहाँ पर कायम करने के लिए, अदल के क़याम को यहाँ पर कायम करने के लिए हम तमाम लोगों को उठना है और अपने काम को अंजाम देने की जरूरत है। आखिर में मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को अपनी जिम्मेदारियों को सही किस्म से समझने और यहाँ पर एक सोशल चेंज लाने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। इस वक्त मुझे एक बात सैयद कुतुब की याद आ रही है कि सैयद कुतुब शहीद फरमाते हैं कि
हजारहा किताबत पर बारी हथेली पर जमीन जहां पर अल्लाह की हुकूमत कायम हो, तो उस तरह के रोल मॉडल्स को हम लोगों को पेश करने की जरूरत है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।